सल को भाइयों, तो आज का काम है हमारा जनरेटर की बैटरी न्यू लिखाना न्यू बैटरी आई गेस। तो ये है हमारा पेशेंट, इसकी बैटरी जो नीचे पड़ी हुई है ना ये ख़राब हो गई है। इसका मोस्ट लाइकली एक सेल ख़राब हुआ है, कभी कभी चल जाती है कभी नहीं चलती है। तो ज़ाहिर की बात है जनरेटर की ज़रूरत होगी। आपको पता हमारी काकी को हुई है तो उसके लिए ज़ाहिर है हीट और ज़ाहिर जब समर आएगा AC ज़रूरत होगी। तो आपको दिखा देता हूँ मरीज़ वैसे थोड़ा सा क्लोजअप। ये है हमारा सेटअप। तो इस बैटरी को चेंज करवाना, ये ख़राब हुई हुई है। तो आज को फिर हम चलते हैं कोटली, हम जाएंगे, मेरे साथ चलें कोटली। हम जाके वहाँ पे बैटरीज ढूंढते हैं। वेल मल्टीपल्स तो नहीं ढूंढती, बैटरी ढूंढनी है इसके लिए। इसके पास ये मसला है, इसका साइज़ थोड़ा सा अजीब है वहाँ अंदर, मतलब स्पेसिंग इसकी थोड़ी सी स्पेशल है। ये हमने मुझे लग रही इम्पोर्ट हुआ है। तो इसकी आई डोंट नो कौन सी बैटरी के इस टाइप को स्पेसिफिक टाइप की बैटरी होगी इसकी मोस्ट लाइकली। तो हमारी कोशिश ये है जितनी भी बड़ी बैटरी हम ले सकते हैं जो अंदर घुस सकती है ना उतनी बड़ी हमको चाहिए। तो चलें फिर भाइयों, हम चलते कोटली, तो इंशाल्लाह अच्छे से हमको बैटरी भी मिल जाएगी। अच्छा जी भाइयों, अब आपको तो पता होगा हम किधर आए हुए हैं। दिन हमने शुरू करना तो हमने ज़ाहिर इस बाइक के पास से पहले आना है। इसकी चाय सबसे अच्छी है, इसकी चाय पीने के बिना हम दिन शुरू ही नहीं कर सकते। अब असल में हमारा दिन शुरू हो चुका है, थोड़े लेट हम आए आज को, थोड़ा काम शाम था आपको पता। अब पहले इससे चाय पी के ना फिर हमने इंशाल्लाह थोड़ी देर तक हमने कोटली जाके न्यू बैटरी पिकअप करनी है। तो देखते हैं चाय कैसे होगी। मुझे ऑलरेडी पता है, आपको भी पता है चाय की क्वालिटी ज़बरदस्त है, लेकिन देखते हैं। अच्छा जी भाइयों, फिर हम पहुंच के जहाँ से हमने बैटरी लेनी है। तो अभी मामू डिग्गी से बैटरी को निकाल रहे हैं, तो उन्हें निकाल भी दी है और हम अब बाहर निकलते हैं। चलो आ जाओ। तो अब हम इधर पहुंचे हुए हैं, इस जगह का नाम है फिनिक्स बैटरीज। तो हमने यहाँ से अभी बैटरी लेना, आपको दिखाता हूँ। तो ये है स्टोर फिनिक्स बैटरीज। ये मामू जा रहे हैं बैटरी के साथ, यहाँ से हमने चेंज करवानी है बैटरी को। तो अब देखते हैं यहाँ पे किस टाइप की बैटरी मिलती है, रेटें कैसे मिलेंगी, सब कुछ चेक करते हैं। पहुंच के फिर स्टोर में आप देखते हैं। ये स्टोर है जहाँ से हमने बैटरी लेनी है। यहाँ पे काफ़ी माल है। ये एक्चुअली गाड़ियों की बैटरी की स्टोर है, यहाँ पे तेल शेल भी बेच रहे हैं। तो ये है बैटरी हमारी जो है घर में आपको ठीक नहीं दिखाई थी, तो इसको हमने रिप्लेस करना है। ये काफ़ी बैटरी हुई है, तो अब देखते हैं क्या मिलते हैं यहाँ से। अच्छा तो अब बात ये ना हमको चेक जी ड्राई लेनी है या वाटर वाली? ड्राई बेहतर है मेरे ख्याल, प्री मेंटेनेंस है ना। ड्राई वाली लेते हैं, ठीक है। तो अब क्वेश्चन ये था ड्राई या वेट वाली लेनी है। तो वेट में पानी डालना होता है, उसको मेंटेन करना होता है, संभालना होता है। ड्राई का फ़ायदा ये है जो उसको बस ठोक तो अंदर जब तक चलती रहेगी। तो अब देखते हैं भाई यहाँ पे क्या हमको देते हैं। ये मेंटेनेंस फ्री है भाई। अच्छा जी, ये मेंटेनेंस फ्री है। ठीक। 45 है ना। ठीक। ये कितने एम्पेयर है? असल में मसला ये ना हो रहा भाई हो, अब ये इससे थोड़ी सी बड़ी है। अब क्वेश्चन ये है घर में इसकी फिटिंग होगी या ना। अच्छा जी, तो फिर ये वाली बैटरी है जो हम ले रहे हैं। अब बस दुआ यही करो जी ये फिट हो जाए। अब ये थोड़ी सी बड़ी है हमारी पुरानी बैटरी से, लेकिन ट्राई करते हैं। हमको असल में चाहिए एक बैटरी जिसमें थोड़ी सी ज़्यादा एम्प है। इसमें 350 स्टार्टिंग एम्प है, ये जो लिखा हुआ ना। अच्छा जी, 3000 की ये डालेंगे इसमें। 3000 की है। ये कितने की मिल रही है हमको भाई? 1500 प्राइस न्यू बैटरी एंड द ओल्ड वन इज 3000। ठीक, सही। अच्छा जी भाई, तो बैटरी हमने खरीद ली है। फिर हमको मिल गया एक वारंटी कार्ड भी मिल गया है। तो इसमें हमारे पास 6 महीने की वारंटी होगी। तो अब बैटरी में गड़बड़ हो गया जो भी होगा हमको एक न्यू बैटरी मिल जाएगी। तो ये भी अच्छी बात है। अब दुआ करो घर जाके इसकी फिटिंग हो जाए। अच्छा भाई, फिर अब घर चलना, चलो फिर आए, अब सीधा घर जाना हमने। अच्छा जी भाई, अब हम घर पहुंच गए और हमने बैटरी लेके आ गए। अभी बैटरी को इंस्टॉल करना हमने। तो मेरे पास यहाँ से कुछ चीज़ ढूंढनी जिस पे मैं कैमरा को रख सकता हूँ ताकि आप पूरा प्रोसेस मेरे साथ कर लें। तो बिस्मिल्लाह करते हैं, शुरू करते हैं। चलो जनरेटर में न्यू बैटरी इंस्टॉल करते हैं और साथ में इसको ऑन करना भी ट्राई करते हैं। इसको इंस्टॉल करना प्लस माइनस हो गया, इसका ये टूटा हुआ है थोड़ा मोटा, तो इसको देखते हैं। ये डैमेज हुआ है, तो असल में इन तारों को हमको चेंज करने की ज़रूरत है। वैसे फ़िलहाल
ऐसे ट्राई कर लेते हैं। ऐसे ये गलत साइड हो गया, नहीं एक्चुअली इन्हें ऊपर ही होना है। अच्छा बोले यहाँ पे भी टिक टिक की आवाज़ आ रही है, तो इसका मतलब है ये कनेक्ट हो गया फिलहाल। अच्छा ये भी ठीक है। अब देखते हैं इसकी जगह कैसे बनती है। तेरी हरा। अच्छा तो मसला ये है, ये ऊपर के साथ लग रहा है, मतलब जो आपको मैं देखता हूँ, मैं आपको दिखा सकता हूँ या नहीं, लेकिन या अंदर ना ऊपर जो जगह ना इसके साथ ये लग रहा है मोस्ट लाइकली, तो इसलिए शॉर्टिंग थोड़ी सी हो रही है। तो इस एक्चुअली हमने पैक करना होगा प्रोटेक्टिव लेयर में, प्लास्टिक को लगाएंगे, आइसोलेशन इसको चाहिए, प्लास्टिक नहीं लेकिन आइसोलेशन आई गेस। तो ये देखते हम कैसा हल करते हैं, लेकिन हम ट्राई करते हैं जनरेटर ऑन हो रहा है या नहीं। तो फिलहाल ये तो अभी डिस्कनेक्ट हुआ है मेन लाइन से, तो इसको हम ऑन है। अब हम ट्राई करते हैं। जबरदस्त, ये तो ज़बरदस्त हो गया। इसका असल में मसला था, स्टार्टिंग में बहुत तंग करता था जब बैटरी फेल हुई थी, लेकिन अब ये तो फ़ौरन स्टार्ट हो गया। मुझे लग रहा है एक्चुअली जब दूसरी बैटरी न्यू भी थी ना, वो कभी इतने जल्दी कभी नहीं स्टार्ट हुई है जितनी जल्दी ये हो रही है। तो इसका मतलब हमारा काम आई गेस चल गया, काम हो गया। तो आई होप यू गाइस एंजॉयड। कल को इंशाल्लाह कोशिश करते हैं कोई और ब्लॉग्स, कोई और चीज़ें फिल्म करने का। तो आई गेस सी यू नेक्स्ट टाइम।